بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر صدق الله العظيم محترم حاضرین ناظرین تحفظ اسلام مرکز تحفظ اسلام کے پلیٹ فارم پر اس وقت ہم لوگ حاضر ہیں اور آج ذی الحج کے چاند کی امید کی جا رہی ہے 29ویں شب ہے تو 29 پر اگر چاند رات میں ہو جائے تو کل سے ذی الحج کی تاریخیں شروع ہو جائیں گی یہ ابتدائی 10 دن ذی الحج کے یہ انتہائی بابرکت اور مقدس زمانہ شمار کیا گیا ہے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کی سورت سورہ فجر کی ابتدائی آیتوں میں جس فجر کی اور جن 10 راتوں کی قسمیں کھائی ہیں مفسرین اکرام فرماتے ہیں یہ ذی الحج کے ابتدائی 10 دنوں کی قسم اللہ نے کھائی ہے اور عید الاضحیٰ کے فجر کی قسم کھائی ہے ظاہر سی بات ہے اللہ تبارک و تعالی جس زمانے کی قسم کھا رہے ہوں وہ انتہائی بابرکت اور مقدس زمانہ ہوگا تبھی تو اللہ تبارک و تعالی اس کی قسم کھا رہے ہیں اور قسم اللہ تبارک و تعالی اس لیے کھاتے ہیں کہ اس کے بعد کوئی بہت ہی اہم موضوع اللہ بیان کرنا چاہتے ہیں تو یہاں بھی مختلف قوموں کے ہلاکت کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالی کرنا چاہتے ہیں قوم عاد وغیرہ کا تو اس ان کی ہلاکت کی خبر کو ذکر کرنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے اس مقدس زمانے کی قسم کھائی اور الگ الگ تعبیر سے کھائی والفجر مفسرین کا خیال ہے کہ یہ ذی الحج کی 10ویں تاریخ کی فجر ہے اور ایک نکتہ بھی لکھا گیا ہے معارف القرآن میں حضرت مولانا مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اسلام میں پہلے رات آتی ہے بعد میں دن آتا ہے تو 9 تاریخ کے گزرنے کے بعد جو رات آتی ہے وہ اصول کے اعتبار سے قاعدے کے اعتبار سے 10ویں تاریخ کی شب ہونا چاہیے لیکن 9 تاریخ کی مغرب کے بعد جو رات شروع ہوتی ہے اس کو بھی 9 تاریخ ہی کی شب مانا گیا ہے حجاج اکرام کے لیے 9 تاریخ کو عرفے میں قیام ضروری بلکہ رکن اعظم ہے عرفے کا قیام اور غروب کے بعد عرفے کے میدان سے نکلنے کا حکم دیا گیا مزدلفہ میں رات گزارنے کا حکم دیا گیا 9 تاریخ کو عرفے میں اگر قیام رکن اعظم ہے تو 9 تاریخ تو سورج کے غروب ہونے پر ختم ہو جاتی اور مغرب بعد 10 تاریخ کی رات شروع ہوتی ہے تو اگر کوئی مغرب بعد دن میں عرفہ نہیں گیا اور رات میں مغرب بعد پہنچا عرفے میں تو 9 تاریخ والا عرفے کے قیام والا رکن اعظم اس کا ادا نہیں ہونا چاہیے لیکن 10 تاریخ کے دن کے آنے سے پہلے جو رات ہے اس کو 9 کے تابع قرار دے کر کے کہا گیا 9 کا دن گزرنے کے بعد
जो रात आ रही है उस रात में भी अगर कोई अरफे में चला गया और कुछ देर कियाम कर लिया फिर मुज़दलिफा चला गया तो उसे रुकने आदम हासिल हो गया। तो ये रात एक अजीब हैसियत की हामिल है और उसके बाद आने वाली फज्र यकीनन इस रात के गुजरने के बाद आने वाली फज्र वो भी एक खुसूसी हैसियत की हामिल है। अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी कसम खाई और फिर 10 रातों की रात में दिन दाखिल है तो ये 10 अय्याम की कसम हो गई। फिर वशफ़ई वल वत्र ताक और जुफ्त की, एक तारीख इसकी ताक है, दो जुफ्त है, तीन ताक है, चार जुफ्त है, इस तरीक पर ताबीर बदल कर उसी जमाने की कसम खाई। फिर उस रात की वल्लैल इज़ा यस्र, वो 9 तारीख का दिन गुजरने के बाद वाली रात की कसम खाई। ये मुकद्दस तरीन जमाना है, इस जमाने में दिन में रोजा रखने की कोशिश होनी चाहिए। 9 तारीख तक 9 दिन का अगर रोजा रखा जाए और रात में इबादतों में इजाफा कर लिया जाए, तौबा इस्तिग़फार का एहतमाम किया जाए और सदका खैरात का भी एहतमाम किया जाए तो यकीनन इस बाबरकत जमाने की कदर शुमार होगी। या कम अज कम 9 तारीख का रोजा, अरफे का रोजा, ये इंतहाई अहमियत का हामिल है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े फजाइल उसके जिक्र फरमाए। जो लोग हज में नहीं गए हैं उनके यहां अरफा एक दिन पहले हो सकता है, जैसे हम लोग जिस मुल्क में रहते हैं भारत में, यहां जब अरफा वाक़े होगा 9 तारीख, यहां जब वाक़े होगी वही तारीख अरफे वाली कहलाएगी। 9 तारीख जब यहां वाक़े होगी, हुज्जाज किराम जहां हैं वहां 9 तारीख उनके लिए जब वाक़े होगी उनके लिए वो अरफे का दिन होगा। बहरहाल रमजान मुकद्दस और बाबरकत जमाने के गुजरने के बाद शव्वाल और ज़िलक़ादा, ये 2 महीने आम तौर से हुज्जाज इकराम अपने सफर हज की तैयारी में लगते हैं और उसके बाद ये इस्लाम का आखिरी महीना जिसमें इस्लाम के 5वें रुकन वाली इबादत रखी गई हज, और वो ऐसा रुकन है कि उस रुकन की अदायगी के लिए उन मकामात पर हाजिरी लाजिम। नमाज एक रुकन है, आप कहीं भी पढ़ सकते हैं। रोजा एक रुकन है, कहीं भी रख सकते हैं। जकात एक रुकन है, आदमी कहीं भी रह करके जकात दे सकता है, लेकिन हज एक ऐसा रुकन है जिसमें आदमी को सफर करके उन मुकद्दस मकामात पर पहुंचना जरूरी होता है। 8 तारीख को मिना में, 9 को अरफा में और 9 की रात में मुजदलिफा में, फिर 10 को मिना में, फिर 11-12 मिना में, चाहे तो 13 एक दिन के इजाफे के साथ मिना में, और वहां के जो अरकान है उनको अंजाम देना पड़ता है। और इस आखिरी रुकन को, हज वाले रुकन को, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये रुकन जो जिंदगी में एक मर्तबा फर्ज करार दिया गया है, अगर ये कबूल कर लिया जाए, हज मकबूल मबरूर हो जाए, उसके सारे अगले पिछले गुना माफ कर दिए जाते हैं। ये हुज्जाज इकराम अपनी जगह में जिनको अल्लाह ने दावत दी, वो लोग उस हज की, इस इबादत की अंजाम दही के लिए वहां पहुंच चुके हैं, और जो नहीं जा सके अपने अपने मकामात पर हैं उनके लिए यहां रह करके इन 10 दिनों की कदर और इसमें इबादतों के एहतमाम करने की जरूरत है जिन पर कुर्बानी वाजिब है। उनके लिए कहा गया कि वो हुज्जाज इकराम की नकल करें। किस बात में? कि हुज्जाज इकराम जैसे एहराम के बांधने के बाद अपने बालों की या अपने नाखून की
तवज्जो उस तरफ नहीं करते, उनकी मुशाबात इख्तियार करें कि चांद रात से पहले अपने बाल नाखून वगैरह निकाल लें, मूछ अपनी छोटी करा लें या निकालें, और फिर अपनी कुर्बानी देने के बाद 10 या 11 को फिर उसके बाद बाल निकालें, नाखून निकालें। इसमें एक तरह हुज्जाज इकराम की मुशाबहत है, हालत इहराम की मुशाबहत इसमें पाई जाती। और फिर अय्याम तशरीक के 5 दिन जो अरफे की फजर को शुरू होकर 13 की असर तक हर फर्ज नमाज के बाद एक मरतबा तकबीर तशरीक मस्जिदों में बआवाज बुलंद पड़ी जाती, और 10 तारीख को ईदगाह में जाते हुए आते हुए बआवाज बुलंद इसका विर्द किया जाता है, और ईदगाह में भी कसरत से इसका विर्द जारी रखा जाता है। ये दरअसल तलबिया की जगह में है, हुज्जाज इकराम इहराम बांधकर तलबिया का तराना पढ़ते हैं, और गैर हुज्जाज अपनी जगह में रह करके अब इन 5 दिनों में खुसूसियत से हर फर्ज नमाज के बाद इस तराने को और इस तकबीर को तहमीद को पढ़ते हैं। और अय्याम तशरीक 10 तारीख को ईद की नमाज की अदायगी के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने जो इबादत वाजिब करार दी है साहिब निसाब मालदारों पर, जिसको हम कुर्बानी कहते हैं, ये कुर्बानी ये अल्लाह के दो बरगुजीदा बंदों के अमल की यादगार है, जो अल्लाह तबारक व तआला ने उनके अमल को कबूल करके कियामत तक के लिए जारी व सारी कर दिया, और इनके इस अमल की नकल को मालदारों पर लाजिम कर दिया। वो दुनिया के किसी भी चप्पे में रहें, अगर वो मालदार हैं तो हजरत इब्राहिम हजरत इस्माइल अलैहिमस्सलातु वस्सलाम के कुर्बानी वाले इस अमल की नकल 10, 11, 12 इन 3 दिनों में उसकी नकल ये वाजिब करार दे दी गई। इसका कोई बदल नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता कि कुर्बानी न करके उसकी रकम सदका वो खैरात कर दी जाए, मुस्तहिक को दी जाए, किसी की शादी करा दी जाए, या रकम जमा करके मुसलमानों के लिए कोई उमूमी रिफाही काम के लिए खर्च की जाए, इसकी इजाजत नहीं दी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन 3 दिनों में, 10, 11, 12 इन 3 दिनों में अल्लाह तबारक व तआला को इस कुर्बानी वाले अमल से ज्यादा कोई और अमल अल्लाह को पसंद नहीं है। इन 3 दिनों में खून का बहाना, जानवर को ज़बह करना, यही अल्लाह को पसंद है। ये कुर्बानी क्या है? ये इताअत और फरमा बरदारी का ऐसा जज्बा के अल्लाह तबारक व तआला के आगे अपना सब कुछ सरनिगू कर देना, अपने आप को पूरी तरह अल्लाह के सामने डाल देना, ये कुर्बानी है। हजरत इब्राहिम अली सलातु वस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने ख्वाब में दिखलाया था, इन्नी अरा फिल मनाम, ख्वाब में दिखलाया था कि वो अपने लखते जिगर को जो बुढ़ापे की उम्र में पैदा हुआ और जिसको पैदा होने के बाद अल्लाह ने हुक्म दिया कि अपनी बीवी और बच्चे को अपने से अलग करें, दूर करें, दूर कर दिया गया था। और जब वो चलने फिरने के काबिल हुआ तो ख्वाब में दिखलाया गया कि वो उसको ज़बह कर रहे हैं, और ख्वाब में दिखलाए गए उस अमल की अंजाम दही के लिए हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मक्का मुकर्रमा पहुंचते हैं, और अपने लखते जिगर को लेकर के मनहर में जो मीना में वाकई है वहां पहुंच करके अपने उस लखते जिगर से फरमाते हैं, इन्नी अरा फिल मनाम अन्नी अज़बहुक फंजुर माज़ा तरा, मैंने ख्वाब में ये देखा कि मैं तुम्हें ज़बह कर रहा हूँ, तुम्हारी क्या राय? उस जलीलुल कद्र पैगंबर के जलीलुल कद्र फर्ज़ंद ने फरमाया या अबति फ़अल मा तुमर, ए मेरे प्यारे अब्बू, आपको जो हुक्म दिया गया आप वो कर गुजरिए,
ستجدونی انشاءاللہ من الصابرین، اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے. پھر ان دونوں بندوں نے اللہ تبارک و تعالی کے اس حکم کی اطاعت میں پوری طریقے سے بچھ گئے. جی وہ باپ چاقو چلانے میں، چھری کے چلانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، اور وہ سراپا وہ بچہ وہ فرزند وہ سراپا اپنے آپ کو سونپ دینے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. دونوں نے اللہ کے اس حکم کی ادائیگی میں اپنے پورے وجود کو ڈال دیا زمین پر. آسمان نے ایسا منظر نہ اس سے پہلے کبھی دیکھا اور نہ آگے ایسی کوئی امید ہے، نہ زمین نے. اللہ تبارک و تعالی نے خود اس دونوں کے اس امتحان کی گواہی دی. وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا، اللہ فرماتے ہم نے ابراہیم کو آواز دی اور کہا کہ آپ نے اپنے خواب کو سچ کر دکھلایا. پھر اللہ تبارک و تعالی نے اِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، اس سنت کو ہم بعد والوں کے لیے جاری رکھیں گے. وہی سنت ہے یہ قربانی والا عمل، مسلمانوں کو قربانی والا عمل جانور کو ذبح کرنے کی حد تک نہیں سمجھنا چاہیے. اپنی خواہشات، اپنی نفسانیت، اپنی انا، اپنی ضد، اپنی ہٹ درمی، اپنے وجود کو اس جانور کو ذبح کرنے کے موقع پر یہ ساری چیزیں ذبح ہو کر بندہ خالص اللہ تبارک و تعالی کا مطیع و فرما بردار بن جائے، اس جذبے کو لے کر کے جانور کی قربانی دینا ہے. اور اس قربانی کے بعد یہ محسوس ہونا ہے کہ میں نے جانور کو ذبح نہیں کیا، میں نے اپنی خواہشات کو، اپنی من مانی کو ذبح کر دیا. میں آج کے بعد اللہ تبارک و تعالی کے حکموں کے آگے سر نگو رہوں گا، اپنے نبی اور آقا کے احکامات کے سامنے سر جھکائے رہوں گا. میری اپنی کوئی خواہش نہیں ہے، میں حکم کا بندہ ہوں، میں حکم کا غلام ہوں. زندگی کو اس طرز پر لانے کا نام قربانی. جب جانور ذبح کیا جائے تھوڑی تکلیف دل کو محسوس ہو، اس کے لیے جانور پہلے سے خریدا جائے، اس کو پالا پوسا جائے، اس کو کھلایا پلایا جائے، اس سے ایک تعلق قائم ہو جائے. جب ذبح کرے تو دل درد محسوس کرے اور دل میں یہ جذبہ ہو حضرت ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام کی، ان دونوں کی کامیابی کی وجہ سے اللہ نے اپنے بیٹوں کی بجائے جانوروں کی قربانی لازم کی ہے. اگر اللہ ہمارے لیے بھی اپنے بچوں کی قربانی لازم کرتا تو ہم اسی جذبے سے ان کی بھی قربانی کرتے، اس جذبے کے ساتھ وہ قربانی والے عمل کو انجام دینا چاہیے. اور دل میں یہ جذبہ کوٹ کوٹ کر کے بھر لینا چاہیے. ہم اسلام کے حکم کے آگے، اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے آگے اپنا سب کچھ قربان کرنے ہر وقت ہم لوگ تیار رہیں گے. اپنی خواہشات کوئی معنی نہیں رکھتی، یہ اس قربانی کا پیغام ہے. اس میں یہ بھی ہے، قربانی بہت وسیع مفہوم والا لفظ ہے، اس کے بہت سارے معنی ہو سکتے ہیں. جس ملک میں ہم رہتے ہیں یہ ملک مختلف قسم کے مذاہب کے ماننے والوں کا ملک ہے، یہاں مختلف مذاہب کے ماننے والے رہتے ہیں. ہمیں ہر ایک کے جذبات کی قدر بھی کرنا ہے، ہر ایک کے اپنے مذہب پر عمل کرتے ہوئے ہم جتنی گنجائش کے ساتھ ان لوگوں کی رعایت کر سکتے ہیں وہ ضرور ہمیں کرنا چاہیے. اور لوگوں کو آرام پہنچانے، لوگوں کو تکلیف پہنچانے سے بچنے کے لیے جو اقدامات ہم کرتے ہیں قربانی کے اس مفہوم میں وہ بھی داخل. اس ملک میں ہماری ذمہ داری بہت بڑی ہے،
बहुत बड़ी आबादी बिरादरान वतन की है, उनको हमें अपने अखलाक से, किरदार से, अपने मामलात से, हुस्ने सुलूक से, महब्बत से, उनको अपने से करीब करने से, अपने आप को उनके करीब करने से, हमें अपने मजहब को उनके दिल में जागुजी करने की कोशिश करना है। ये मौका हमें इस मुल्क में होने की वजह से मिला और हमें इस मौके पर आम तौर से जानवरों की नुमाइश, जिसमें दिखावा, रियाकारी, जानवरों का गश्त और कीमतों का तज़किरा, एक ताली, एक बड़कपन, इसको पूरी तरीके से खत्म होना चाहिए। ये कुर्बानी अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म पर की जाने वाली एक इबादत, और इबादत को कीमत में तोला नहीं जाता है, इबादत की नुमाइश नहीं होती, उसको जितना छुपा कर किया जाए अल्लाह को उतना ज्यादा पसंद है। इस माहौल को भी हमें खत्म करने की जरूरत है, नुमाइश वाले और रिया वाले, दिखाले वाले इस माहौल को भी हमें खत्म करने की जरूरत है। और मुल्क में कुर्बानी से मुताल्लिक जिन जानवरों की खुली इजाजत है, उनकी कुर्बानी तो खुले तौर पर दी जा सकती है, और जिनके लिए पाबंदियां हैं या शरायत है, उनका लिहाज करना भी हमारे लिए इस मुल्क में रहते हुए बहुत जरूरी है। उसकी तरफ भी तवज्जो देना चाहिए। हमारे किसी अमल से लोग हमारे मजहब को बुरा भला ना कहें, हमारे अमल से लोग हमारे मजहब के करीब आए, मजहब को समझने की कोशिश करें, इस तरीक पर इस इबादत को अंजाम देने की कोशिश होनी चाहिए। और 10 तारीख को ईद उल अज़हा की नमाज अदा की जाती है, और ईदगाहों में मुल्क में मुट्ठी भर चंद मुतासिब लोगों ने आजकल सड़कों पर नमाज पढ़ना एक जुर्म बना दिया, FIR किया जा रहा है। हालांकि इससे पहले माहौल ऐसा नहीं था, कहीं भी आजादी से मुसलमान नमाज पढ़ लिया करते थे। हुकूमत बदली हुई है, लेकिन बहरहाल हमें बहुत एहतियात से अपनी ईद की नमाज भी, कुर्बानी वाले अमल को भी अंजाम देना है, और इन 10 दिनों को इबादत के साथ गुजारना है। और ईद का ये पैगाम खुद भी अपने अंदर इसको अमली जामा पहनाना है, दाखिल करना है, और लोगों को भी देना है। कुर्बानी का मतलब मैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सरनिगू हूँ, उनके अहकामात और उनकी तालीमात के सामने मेरी अपनी कोई राय, मेरा अपना कोई अमल नहीं है, जो मेरे खुदा, मेरे अल्लाह जो फरमाए, मेरे नबी जो फरमाए, मैं उनके सामने झुका हुआ हूँ, उस पर अमल करने तैयार हूँ। यही कुर्बानी है, यह इताअत का जज्बा पैदा करने की जरूरत है। अल्लाह तबारक व तआला हम सब को कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक नसीब फरमाए। इस मुल्क में ईद उल अज़हा की अदायगी के लिए भी और कुर्बानी वाले अमल की अंजाम दही के लिए भी अल्लाह हालात साजगार बनाए, सुकून और इत्मीनान के साथ इन इबादतों के अंजाम देने का फैसला फरमाए। और मुल्क में जो हवा बदली है हुकूमत साजी की, अल्लाह इस मुल्क में अमन व अमान, चैन व सुकून, और वही पुरानी जो इंसानी बुनियादों पर यहाँ रहने वालों में महब्बतें थी, अल्लाह दोबारा उनको कायम फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।